अस्सलामुअलैकुम, क्या हाल है भाइयों। एक मरतबा फिर कामरान सम्मान कैटल फार्म पे माशाल्लाह ज़बरदस्त, माशाल्लाह खूबसूरत, माशाल्लाह। भाइयों उम्मीद है कि आप लोगों को जो है वो वीडियोस पसंद आती हैं। बस आप लोगों से रिक्वेस्ट ये है कि कमेंट में ज़रूर बताया करें और ये भी कि शेयर ज़रूर कीजिए करें। शेयर करने से ये होगा कि जिनको नहीं मालूम उनको भी पता चल जाए। माशाल्लाह माशाल्लाह। पैर देखें माशाल्लाह, जानदार पैर होते हैं तो उन पे इतना वजूद बन पाता है भाई, माशाल्लाह। चमक देखें माशाल्लाह। खिलाई पिलाई की ऐसे होता है भाई, ये आप जितना अच्छा खिलाएंगे उतना जानवर बनेगा और उतना अच्छा दिखेगा। इसकी वीडियो इंशाल्लाह मैं दिखाऊंगा या दिखा दी होगी, बल्कि अभी देखते हैं कब डालते हैं वो वाली वीडियो। ये ब्राह्मण बछड़ा है माशाल्लाह। सहवाल भी दिखाता हूँ आपको, लाल। इसकी वीडियो तो मैं अपलोड कर चुका हूँ। ये खूबसूरत अबलग बछड़े चोलिस्तानी, और ये है सहवाल। ये भी लाल है मगर ये ब्राह्मण नहीं। माशाल्लाह माशाल्लाह। ये थरी है, छोटी मुंडी और बड़ी सींग है, ये निशानी होती है इनकी। ये रेड सिंधी बचत। जा रहे हैं ये, अपलोडिंग हो रही है भाई। हट। हट। हाँ। हिट। दल्ला दल्ला। बिस्मिल्लाह। माशाल्लाह।
इनके फार्म की भाई सबसे बेहतरीन बात यही है कि जब भी आप आओ तो आपको माशाल्लाह से नया माल दिखेगा। पुराना माल अक्सर जो है वो नहीं होता। ये जो पल रहे होते हैं तो वो एक अलग बात है, वरना तो माशाल्लाह से माल आता और चला जाता है एक हफ्ते में ही।